नाज़रीन, बगदाद शरीफ में हुज़ूर गौसे आज़म दस्तगीर रज़ियल्लाहु अन्हु की मज़ार शरीफ का जो नया काम शुरू किया गया था, वो काम अभी मुकम्मल हो चुका है। ये जो तस्वीर आप देख रहे हैं, ये हुज़ूर गौसे आज़म की मज़ार की पुरानी तस्वीर है। अभी काम ख़त्म होने के बाद अब कुछ इस तरीके की आपकी मज़ार हमें नज़र आती है और नीचे फ़र्श पर आप देख सकते हैं कि नए मार्बल्स लगाए गए हैं। सुभान अल्लाह! अभी ऐसा नज़र आ रहा है कि आपकी बारगाह की खूबसूरती में और 4 चाँद लगा दिए गए हैं। सुभान अल्लाह! अल्लाह ताला हमें भी